हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू आवर चैनल। तो आज की वीडियो है हमारी ब्लैक प्लस डेकर कॉफी मेकर की। इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो है और कैसे हम इंस्टॉल करेंगे। ये 4 कप एक्सप्रेसो एंड कैपुचिनो कॉफी मेकर का है। ये 870 वाट की है। तो हम किस तरीके से इसे इंस्टॉल करेंगे और कैसे हम उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल बटन दबाना ना भूलें। बेल बटन दबाने से जो भी वीडियो मैं डालूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाएगी। तो लाइक हमें इनकरेज करने के लिए कर दें। थैंक यू सो मच। अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ और अपने फैमिली मेम्बर के साथ वीडियो शेयर करें। तो चलिए आगे चलते हैं।
आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो। आई होप पसंद आई हो। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर। मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। चले तब तक के लिए बाय।